हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक बहुत ही बेहतरीन बच्चों के लिए खांसी का सिरप लेके आया हूँ जो 5 साल से 12-13 साल के बच्चों के में खांसी में काम आएगा। मलगम की खांसी के लिए बहुत बेहतरीन सिरप है। चलिए बात करते हैं इस सिरप के बारे में। इस सिरप का नाम है एल्कोव, जो कफ सिरप है। इसकी पैकिंग 100 ml में आती है और इसकी जो कंपोजिशन है ब्रोमाहेक्सिन, हाइड्रोक्लोराइड, टर्बोटालिन, गुआफेंसिन। इसके साथ ही इसकी चलो बात करते हैं इसकी डोज की। 5 साल के बच्चों को एक ढक्कन मतलब 5 ml, इसका एक प्लास्टिक का ढक्कन लेके 5 ml उसमें नाप के पिलाना है। एक बच्चे को दिन में 3 बार पिलाना है और ऊपर से गर्म पानी, थोड़ा गुनगुना पानी देना है। मलगम वाली खांसी को सातों सात ख़त्म कर देगा। सिर्फ एक ही सिरप ये पिलाना है, उसके बाद दूसरा सिरप पिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, बहुत अच्छा सिरप है, एक बार यूज़ करके ज़रूर देखें। दोस्तों, अभी तक हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।